फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जिसका नाम है हकीम टिप्स। तो दोस्तों, हम फिर से स्वागत करते हैं आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसी बीमारियों के विषय में जिससे हर ही व्यक्ति उस बीमारी से ग्रस्त है। तो दोस्तों, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि प्याज एक बहुत ही लाभदायक चीज़ है और इस वीडियो में भी प्याज का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल जिसका नाम है हकीम टिप्स, अगर उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए व अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगर कोई परेशानी, कोई समस्या हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो आज हम अपनी नई वीडियो के ज़रिए आपको बताने जा रहे हैं खांसी, नज़ला, जुखाम जैसी गंभीर बीमारियों के विषय में। तो चलिए, जैसे कि हमने बताया कि ये लहसुन बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही लाभदायक, बहुत ही गुणी पदार्थ है। पहले हमें लहसुन लेना है। ये लहसुन आसानी से किसी भी बाज़ार में, किसी भी शॉप पर आसानी से मिल सकता है। तो दोस्तों, हमें 100 ग्राम लहसुन लेना है और इसको किसी भी मिक्सी में पीसकर इसका रस निकाल लेना है और इस रस को निकालकर हमें रख लेना है। उसके बाद दोस्तों, जैसे कि हमने पहली वीडियो में भी बताया था कि प्याज बहुत ही लाभदायक चीज़ है। तो दोस्तों, 100 ग्राम प्याज लेनी है और हमें 100 ग्राम प्याज को पीसकर उसका भी रस निकाल लेना है और इसको भी इकट्ठा करके रख लेना है। और दोस्तों, जैसे कि ये अदरक है, ये भी बहुत ही लाभदायक चीज़ है, खांसी में यूज़ होता है जैसे। तो इसको भी 100 ग्राम लेना है और इसका भी रस निकाल कर रख लेना है। दोस्तों, इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर एक जगह रख लेना है। तो दोस्तों, इन तीनों चीज़ों को रख कर आप सुबह शाम गर्म पानी के साथ, गर्म पानी में आधा चम्मच डालकर इसके नियमित इस्तेमाल से आप कुछ ही दिनों में खांसी, नज़ला, जुखाम से, कितना भी पुराना खांसी, नज़ला, जुखाम हो, उससे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर कोई परेशानी हो, कोई सुझाव देना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स भी लिख सकते हैं।